अच्छा दोस्तों, ये एक गाड़ी है और जिसका नाम सीजो FTR है और ये गड्ढे वाली का कहते हैं इसको। ये इसका गियर बूट है और इसको बनाना है। ये जो गाड़ी है तकरीबन ये नापैद हो चुकी है, यानी कि ये मॉडल नहीं आता। इसकी एडवांस तो आती हैं जो ना आजकल न्यू है, लेकिन ये नहीं आती और इसका स्पेयर पार्ट मिलना इंतहाई मुश्किल है। हमारे यहाँ पर तो इंतहाई मुश्किल है और शायद हो सकता है कि कराची में इसके स्पेयर पार्ट मिल जाएं, लेकिन लगता नहीं है कि, क्योंकि बहुत ज़्यादा पुरानी गाड़ी है। और दोस्तों शायद वो भूल गए थे कि पाकिस्तान में आदमी मर जाता है, केस ख़त्म नहीं होता, उसके मरने के बाद ही बात पता चलता है कि वो बेकसूर था। तो यही हाल है इधर कि ये ख़त्म हो चुकी हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे अभी भी चल रही हैं और इनके मतलब पार्ट अगर ना भी हो तो पाकिस्तान बना ही लेते हैं, जोड़ जुगाड़ कर लेते हैं, ठीक है। तो ये देखें, ये मुकम्मल तौर पर जल चुका है। हम इसको बनाएंगे और ये इंशाल्लाह अच्छा खासा बन जाएगा। तो ये पाकिस्तानी कौम जो है सर्वाइवल कौम है। अब देख लो, दुनिया में कोई भी ऐसी कौम नहीं है जहाँ पर इतनी मतलब कि बुरी हालत में हो और टैक्सेस की भरमार हो फिर भी जी रही हो। ये कौम जी रही है, तो हम इसकी कटाई करेंगे, कटाई करके इसके जगह पर नया पीस लगाएंगे, ठीक है। हमने ये पीस काट लिया और दूसरा पीस काट के गुलाई इसकी डाई बनाकर फिर ये इधर फिट कर देंगे, ठीक है। तो ये देख सकते हैं, ये पीस का टुकड़ा हमने काट लिया और काटने के बाद इसको गुलाई देंगे और गुलाई देने के बाद यहाँ पर लगा देंगे। जुगाड़ के लिए भी अक्ल की थोड़ी ज़रूरत होती है अगर कोई भी काम करना है। पाकिस्तान में अगर जुगाड़ ख़त्म हो जाए ना, पाकिस्तान ख़त्म हो जाएगा। ये देखें, मुकम्मल पीस काटा जा रहा है। चल बढ़िया रख। ये 80% वर्क जो है ना इस पर ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। ये आप देख सकते हैं, जो अब इस पर सफाई और ये साइडें वगैरह इसकी बनाना बाकी है। ले जी, ये हो गया तैयार और अब सिर्फ़ और सिर्फ इसकी कटाई और सफाई रहती है। वो दे देंगे तो हम आपको दिखाते हैं कि बहुत ज़बरदस्त बन जाएगा। लो जी, तैयार हो गया पाकिस्तानी जुगाड़ और पाकिस्तानी टैलेंट, जो कि 1200 से 1500 रुपये में। अब आप मुझे बता सकते हैं कि